व्हाट्स अप गाइज, वेलकम टू अनदर वीडियो। तो गाइज इस वीडियो में मैं एक पीसी बिल्ड करने वाला हूं जो कि काफ़ी बजट में आता है। और ये पीसी बिल्ड में मैं कोई ग्राफिक कार्ड यूज़ नहीं करने वाला हूं, क्योंकि ग्राफिक कार्ड के प्राइस आप लोगों को पता है माइनिंग की वजह से आसमान छू रहे हैं। लगभग 2-2.5 गुना ज़्यादा प्राइस हो चुका है। तो हमने इसके अंदर जो प्रोसेसर लिया है उसका ही हम iGPU इस्तेमाल करेंगे डिस्प्ले लेने के लिए। तो जो मेरे पास कंपोनेंट्स हैं, पहले मैं आपको बता दूं कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं मेरे पास। तो गाइज़ यहाँ पर जो हम लोग केस यूज़ करने वाले हैं ये एंट स्पोर्ट्स की तरफ से आने वाला आइस 511 MT है, जिसके सामने यहाँ पर फ्रंट मैश है और यहाँ पर साइड बना हुआ है। और इसके अंदर 3 फैन हैं जो कि रिंग लाइट में आते हैं। RGB नहीं है, ये रिंग लाइट है ये। और पीछे भी एक सिंगल फैन है जो कि रिंग लाइट है। और केस जो है इसके अंदर हम लोग हर तरह के मदरबोर्ड इसके अंदर फिट कर सकते हैं, जिसका मतलब यहाँ पर लिखा हुआ है ATX, ITX, EATX। और इसके अंदर माइक्रो भी हम लोग यहाँ पर कर सकते हैं फिट। तो केस मेरे को काफ़ी अच्छा लगा जो ये प्राइस रेंज में आता है। और इसके साइड में एक होता है टेम्पर ग्लास यहाँ पर है, जिसके साथ यहाँ पर लोहे की फिनिश है। लोहे का कवर यहाँ लगा हुआ है, उसके ऊपर इसको चिपकाया हुआ है ताकि ये जल्दी टूटे नहीं। तो गाइज यहाँ पर जो CPU हम लोग यूज़ कर रहे हैं इंटेल कोर i3 10th जनरेशन 10100, जो कि 4 कोर 8 थ्रेड में आता है। और ये मिड रेंज का बजट CPU है, जिस पे आप मिड लेवल की गेमिंग कर सकते हैं। आप इसके ऊपर RTX 2060 वगैरह लगा करके बहुत सारी गेम्स को हाई एंड पे खेल सकते हैं। तो 4 कोर 8 थ्रेड गेमिंग के लिए बहुत ज़्यादा इनफ नहीं है, बट हाँ चलता है, इस पे गेमिंग बहुत अच्छी होती है। तो उसी के साथ जो हम लोग रैम यूज़ कर रहे हैं ये ADATAS की तरफ से आने वाली XPG GAMIX D30, जो कि 16 GB DDR4 है, 3200 मेगाहर्ट्ज़। और ये 3200 मेगाहर्ट्ज़ सुनकर आपको लगा होगा कि ये CPU के साथ कंपेटेबल नहीं है, बट हमने इसको फ्यूचर प्रूफ के लिए लिया हुआ है। और इसी के साथ है जो SSD हम लोग यूज़ कर रहे हैं सैमसंग की V-NAND SSD 970 EVO Plus M.2 NVMe, जो कि 500 GB है, जिसकी रीड राइट 3500 Mbps के आसपास है। तो ये काफ़ी फास्ट SSD है, तो इसकी वजह से हमको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली गेम लोडिंग में। तो गाइस यहाँ पर जो पावर सप्लाई हम लोग यूज़ करने वाले हैं इस बिल्ड में, तो ये है कूलर मास्टर के MWE 550 वाट और ब्रॉन्ज V2 है, ये वर्जन 2 है। और 230 वोल्ट लेती है ये, और 80+ ब्रॉन्ज है। और ये नई पैकिंग है, नया मॉडल आया है शायद मेरे हिसाब से, क्योंकि V2 नहीं देखा था मैंने अभी तक। ये हमको V2 देखने को मिला है। अब हम लोग अनबॉक्स कर लेते हैं, फटाफट रैप कर लेते हैं यहाँ पर। और केबल्स की स्पेसिफिकेशन यहाँ पर पीछे दी हुई है। और उसके बाद हम इसे खोल लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले अपना यूजर मैनुअल जो कि मल्टी लैंग्वेज में होता है। उसके बाद अपनी पावर कोड यहाँ पर US स्टाइल में। फिर उसके बाद निकल के आती है अपनी पावर सप्लाई बहुत सारी वायर्स के साथ यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। तो गाइस यहाँ पर मेन चीज़ जो देखने वाली होती है, यहाँ पर प्लस 12 वोल्ट पर अपने को कितने एम्पीयर मिलते हैं, यहाँ पर 45 एम्पीयर। तो बहुत अच्छी पावर सप्लाई है। आप इसके ऊपर RTX 3060 और 3070 जैसे GPU भी इसके ऊपर आप लोग चला सकते हैं। तो ओवरऑल लुक यही है। और उसके साथ डब्बे में हमको ये मिलते हैं 4 पेंच। तो इसको फटाफट हम लोग कैबिनेट में लगाते हैं। इस बिल्ड में हमने जो बोर्ड यूज़ किया है ये है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला B560M DS3HAC मदरबोर्ड। तो आप लोग ये भी सोच रहे होंगे कि हमने i3 10th जनरेशन के साथ 11th जनरेशन का बोर्ड क्यों यूज़ किया है, क्योंकि हम लोग फ्यूचर में अपग्रेड करने वाले हैं i5 11th जनरेशन के साथ। इस वजह से हमने ये बोर्ड यूज़ किया है। इसके अंदर 10th जनरेशन 11th जनरेशन के सारे CPUs इसमें लग जाते हैं।
और PCI Gen 4 होने की वजह से हमने इसको लिया है, फ्यूचर प्रूफ है पूरा। और AC है तो इसका मतलब इसके साथ वाईफाई एंटीना भी आता है। तो इसमें तो ये उसके 2 एंटीनाज हैं। फिर आता है इसका बैक कवर, बैक प्लेट मदरबोर्ड का। फिर इसके साथ M.2 के 2 स्क्रू छोटे छोटे। फिर उसके बाद साटा पोर्ट, साटा केबल सॉरी। और उसके बाद आता है अपना मदरबोर्ड, जो कि ये रहा मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड में बहुत ज़्यादा पोर्ट्स नहीं है, बट फिर भी ठीक ठाक है। यहाँ पर आपको USB 3.0 टाइप C पोर्ट भी मिल जाता है, ऑडियो के लिए भी अच्छा है। इसमें गीगाबिट लैन पोर्ट है। और ये वाईफाई कार्ड यहाँ पर जैसे लैपटॉप में लगता है उस तरह M.2 स्लॉट छोटा सा यहाँ पे दिया हुआ है। और उसके साथ ये अटैचेबल है, यहाँ पे 2 एंटीनास कनेक्ट हो जाएंगे, ये कीबोर्ड माउस के लिए है। और दूसरी चीज़ है यहाँ पर अपना PCI Express 4.0। ये PCI 2 है यहाँ पे कैप्चर कार्ड वगैरह लगाने के लिए, और भी छोटे छोटे कंपोनेंट्स लगाने के लिए। और यहाँ पर अपने को 6 साटा पोर्ट मिलते हैं, 4 यहाँ पे है, 2 यहाँ पे है साटा पोर्ट। और उसी के साथ हम लोग इसके अंदर रैम जो लगा सकते हैं, मैक्सिमम जो इसका कैपेसिटी है 128 GB DDR4 और 5000 मेगाहर्ट्ज़ प्लस है, जो कि बोर्ड के पीछे लिखा हुआ था। तो अब हम लोग इंस्टॉलेशन चालू करते हैं इसकी। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर ये खोला।
कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे लाइटिंग्स वगैरह चल रही हैं। और एक चीज़ का अपडेट देना रह गया कि ये जो यहाँ पर वाईफाई जो एंटीना लगा है, इसकी जो मैक्स स्पीड है 433 Mbps है। और इसको कनेक्ट करने के बाद हमने 400 Mbps के वाईफाई से चेक किया, तो यहाँ पर अपने को 220 Mbps डाउनलोडिंग और अपलोडिंग 200 Mbps के लगभग में आ रही है।